بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللہ تعالیٰ کے بہت سارے احسان ہیں ہم سب پر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام جو آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں میرے بھائیوں آج کے اس پروگرام میں سب سے پہلے ہم نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا کیسے ہر ایک مسلمان کے لیے نہ صرف ضروری لیکن اس کے ایمان کی شرط ہے. ہم نے اس کے اندر یہ بھی دیکھا کہ محبت کا سب سے پہلا تقاضا ہے لا الہ الا اللہ کا تقاضا پورا کرنا. دوسرے درس میں ہم نے دیکھا کہ کیسے کئی ساری نیکیاں جو ہم نیکیاں کرتے ہیں وہ نیکیوں کو برباد کرنے والی کئی چیزیں ہیں, اور اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ایک چیز ہے جو برباد کرتی ہے وہ ہے شرک. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دو. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اس کے سوا اور کوئی گناہ اللہ جسے چاہے معاف کرے. ومن یشرک باللہ, کیونکہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے فقد افترا اثما عظیما, اس نے سب سے بڑا گناہ کر دیا. اور ہم نے 18 نبیوں والی مثال دیکھی, اب ہم ایک اور مثال دیکھتے ہیں اور ایسی مثال ہے میرے بھائیوں اگر ہم غور کر لیں تو رونگٹے کھڑے ہو جائیں. اللہ تعالیٰ نے ایسی مثال دے دی قرآن میں کہ سارے غور کرنے والے انسانوں کے لیے اس کے بعد کوئی اور مثال بچتی نہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دے دی. سورہ زمر کی آیت ہے سورہ نمبر 39 آیت نمبر 65, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لئن اشرکت, اگر آپ شرک کرو, اگر آپ شرک کر لو لیحبطن عملک, آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائیں, آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائیں. اللہ تعالیٰ نے جب سب سے بہترین انسان کی مثال دے دی جن کی نیکیوں کا معیار ہم سب سوچ بھی نہیں سکتے, جن کی عبادت کے بارے میں ملتا ہے حتی تورمت قدماہ, یہاں تک کہ پاؤں سوج جاتا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیام رات میں کیا کرتے تھے, کتنے اخلاص والے, اور ہم سب تک پیغام کیسے پہنچا, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہنچا. ہم جو اچھائیاں کریں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کی وجہ سے کریں گے. ہم سب کی نیکیوں کا ایک کاپی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتے میں بھی جاتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے جب اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دے دی کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لئن اشرکت, اگر آپ شرک کرو لیحبطن عملک, آپ کی بھی سب نیکیاں برباد, تو ہم کم درجے والے انسان تو خود ہی سمجھ سکتے ہیں کہ ہماری نیکیوں کا کیا ہوگا. میرے بھائیوں ہمارا موضوع اب یہی ہے لا الہ الا اللہ کی حقیقت جو ہمیں جہنم کی آنکھ سے بچانے کے لیے نمبر ون ریکوائرمنٹ ہے. یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے کہ لا الہ الا اللہ میں ہم اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کر دیے, اگر ہم نے شرک کو کر دیا تو ہم کبھی پاس نہیں ہو سکتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے مسلمان بلکہ سارے مسلمان لا الہ الا اللہ کا تو اقرار کرتے ہیں لیکن ہم اس کے معنی اور مفہوم کو نہیں سمجھتے. الہ کا مطلب کیا ہے؟ الہ کا مطلب ہے جس کی عبادت کی جاتی ہے. لا الہ الا اللہ کا ترجمہ یہ ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے, اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. دیکھیے ایک بات تو یہ ہے کہ ہم مانتے ہیں کہ رب اللہ ہے, ہم مانتے ہیں کہ خالق اللہ ہے, مالک اللہ ہے, چلانے والا اللہ ہے, تمام چیزوں کا کنٹرول صرف ایک رب العالمین کے ہاتھ میں ہے. وہی ہے زندگی دینے والا, وہی ہے موت دینے والا, وہی ہے بیماری دینے والا, وہی ہے شفا دینے والا, وہی ہے رزق دینے والا, وہی ہے اولاد دینے والا, تمام چیزیں صرف اللہ کے ہاتھ میں. یہ ایک بات ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مانتے ہیں کہ وہ ایک ہے, اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, اللہ ہی ہر چیز کا مالک ہے,
जो चीज के हम मालिक हैं हम समझते हैं उस चीज के भी हम मालिक नहीं, क्योंकि कुरान में वाज़े तौर पर अल्लाह ताला ने कहा है लिल्लाही मा फिस समावाती व मा फिल अर्ध, अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन पर है। आसमान और जमीन में जो कुछ है, जो हमारे पास है वो भी तो आसमान और जमीन में है के दरमियान ही है, अल्लाह ताला ने कहा अल्लाह ही का है, हमारा नहीं है। हमारा होता तो हम साथ में ले जाते, दुनिया से जाते तो साथ में ले जाओ, इनकी गाड़ी यहाँ खड़ी होती थी, अब इनका इंतकाल हो गया, इनकी गाड़ी कब्र में दफन कर दी उनके साथ। लेकिन ऐसा नहीं होता, हम छोड़कर जाते हैं, कोई और वारिस बन जाता, पता चलता है सिर्फ अल्लाह ही मालिक है, हम मालिक नहीं है। तो हम ये देखें मेरे भाइयों, ये सब मानना तो एक बात है, लेकिन बहुत सारे लोग ये बात को मानते हैं, एक मालिक है उसके हाथ में सब कुछ है। आप खुद देखिए, आप हम देखते हैं कि हमारे कंट्री के हमारे कई भाइयों में जब पूछा जाता है कि तुम कितने मालिक को मानते हो, वो कहते हैं सबका मालिक एक, कहते हैं वो ऊपर वाला वो है, उसके हाथ में सब कुछ है। लेकिन मसला क्या है, आप ईसाइयों से पूछिए, ईसाइयों का कहना है कि फर्स्ट कमांडमेंट उनका ये है कि द लॉर्ड आर गॉड इज वन गॉड, कि हमारा लॉर्ड द गॉड जो है वो एक ही है, उनका ये मानना है। लेकिन फिर सवाल ये होता है कि फिर अल्लाह के अलावा औरों की इबादत क्यों होती है, ऐसा क्यों मिलता है कि कोई ईसा अलैहिस्सलाम से मांग रहा है, ऐसा क्यों होता है कि कोई बुतों की परस्तिश कर रहा है, दूसरों की इबादत कर रहा है, दूसरों की पूजा कर रहा है, ऐसा क्यों होता है। ये बात को समझना बहुत बुनियादी बात है मेरे भाई, और यही बात समझना है ला इलाहा इल्लल्लाह का माना और मफ़हूम। देखिए बुनियादी बात यह है कि अल्लाह ही अकेला रब है, अल्लाह ही पालनहार है, अल्लाह ही के हाथ में सब कुछ है, लेकिन इबादत भी सिर्फ अल्लाह ही की होनी चाहिए। ये बहुत बुनियादी चीज़ है कि अल्लाह ही चलाने वाला, तो इबादत भी उसी की होनी चाहिए, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं होनी चाहिए। हम देखते हैं मक्का के मुशरिकों की मिसाल से, मक्का के मुशरिक बुतों की इबादत करते थे, कितने बुत थे उनके 360, कहाँ थे ये बुत, काबा के अंदर और अतराफ में 360 बुतों की परस्तिश करते थे। लेकिन कुरान में आता है सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत है सूरह नंबर 43 आयत नंबर 87 वलइन सअलतहुम, अगर आप उनसे पूछो मन खलक़हुम, तुम्हें बनाया किसने लयक़ूलुन्नल्लाह, वो कहेंगे यकीनन अल्लाह ने बनाया। मक्का के मुशरिक बुतों की इबादत कर रहे हैं लेकिन कहते थे कि हमें बनाया अल्लाह ने, अजीब बात है। सूरह यूनुस पढ़िए सूरह 10 आयत नंबर 31, आप उनसे पूछिए कौन है जो आसमान से ज़मीन से तुम्हें रोज़ी देता है, कौन है जो बेजान से जानदार को निकालता है, जानदार से बेजान को निकालता है, कौन है जिसका सुनने और देखने की ताकत पर काबू है, कौन है जो हर चीज़ को कंट्रोल कर रहा है, वो कहेंगे अल्लाह। तो मक्का के जो मुशरिक थे जिन लोगों को दावत देने अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, तो वो लोगों का मानना था कि क्या मानना था, रिस्क देने वाला अल्लाह है, ज़िंदगी मौत देने वाला अल्लाह है, हर चीज़ का मुदब्बिर तदबीर करने वाला प्लानिंग करने वाला अल्लाह है, सुनने और देखने की ताकत पर काबू अल्लाह का है। मेरे भाइयों कुरान में कई आयतें हैं इसके मुतालिक, अगर हम सूरह मोमिनून पढ़ें सूरह नंबर 23 आयत नंबर 84 से लेकर 89 पूरी 6 आयतें हैं इस मौजू पर कि मक्का के मुशरिक मानते थे कि अल्लाह ही के हाथ में सब कुछ है। सूरह अंकबूत पढ़े सूरह नंबर 29 आयत नंबर 65 में यही बात दी है, सूरह लुकमान सूरह 31 आयत नंबर 25 में यही बात दी है, सूरह ज़ुख़रुफ़ सूरह 43 आयत नंबर 9 में ये बात दी गई, कुरान में कम से कम 12 जगहों पे बात दी गई। सवाल ये उठता है कि ये मक्का के मुशरिक जब मानते थे कि अल्लाह ही बनाने वाला, अल्लाह ही चलाने वाला, अल्लाह ही अर्श का मालिक, अल्लाह ही के हाथ में सब कुछ है, तो आखिर में इबादत बुतों की क्यों करते थे, बुतों की परस्तिश क्यों करते थे, उन्होंने मान क्यों नहीं लिया ला इलाहा इल्लल्लाह, उन्होंने इकरार क्यों नहीं कर लिया ला इलाहा इल्लल्लाह का। मसला क्या था मेरे भाइयों, सूरह ज़ुमर की आयत है सूरह नंबर 39 आयत नंबर 3 जहां अल्लाह ताला ने बयान किया है मक्का के मुशरिक क्या कहते थे, और क़यामत तक हम ये तिलावत करते रहेंगे कुरान में, क्या है, मक्का के मुशरिक कहते थे मा नअबुदुहुम, हम उनकी इबादत नहीं करते, किन की, बुतों की, करते हैं तो सिर्फ इसलिए लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, ताकि वो हमें अल्लाह के करीब कर दे। मक्का के मुशरिकों का मानना था कि हम बुतों की परस्तिश सिर्फ इसलिए करते हैं लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, ताकि वो हमें अल्लाह के करीब कर दे। ये हमारी सीढ़ी है अल्लाह ताला के करीब जाने के लिए, और सूरह यूनुस में आता है सूरह 10 आयत नंबर 18 हाउलाई शुफाउना इंदल्लाह, ये हमारी सिफारिश करते हैं अल्लाह के पास। हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए,
और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर इनसे कहा कि इबादत करो सिर्फ अल्लाह की, वही तो खालिक है, वही तो मालिक है, वही तो चलाने वाला है, इबादत भी उसी का हक है। सूरह फातिहा की आयत क्या है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। सूरह अज़दारियात की आयत क्या है, सूरह 51 आयत नंबर 56, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, अल्लाह ताला ने कहा मैंने जिनों और इंसानों की को सिर्फ इसीलिए बनाया ताकि वो सिर्फ मेरी इबादत करें। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने इस आयत को समझाते हुए कहा इल्ला लियुवाहिदून, के इल्ला लियअबुदून का मतलब है ताकि अल्लाह की इबादत करें, मतलब सिर्फ अल्लाह की इबादत करें, क्योंकि अगर अल्लाह के साथ में किसी और की इबादत करते हैं तो अल्लाह की इबादत नहीं हुई। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर उन्हें पैगाम दिया कि ये सब बुतों की इबादत छोड़ो, ये 360 बुतों की परस्तिश छोड़ो, एक अल्लाह की इबादत करो, सिर्फ एक मालिक की इबादत करो, जब वो एक है, उसी के हाथ में सब कुछ है, तो इबादत भी उसी की होनी चाहिए। कुरान की आयत है सूरह अल-अंबिया की सूरह 21 आयत नंबर 22, लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफसदता, अगर आसमान और ज़मीन में अल्लाह के अलावा और कोई माबूद होता तो दोनों में फसाद हो जाता, फसाद हो जाता आसमान और ज़मीन में। तो अल्लाह ताला ने ये बात समझाई और अल्लाह ताला ने कुरान में कहा वल्लदीना तदूना मिन दूनिही, वो जिनसे तुम पुकारते हो, जिन्हें तुम पुकारते हो अल्लाह के अलावा, मा यमलिकूना मिन क़तमीर, वो तो एक क़तमीर के भी मालिक नहीं है। जो खजूर के अंदर बीज होता है, बीज के ऊपर एक ट्रांसपेरेंट छिलका होता है और वो छिलकी का कोई टेस्ट नहीं, कोई कीमत नहीं। अल्लाह ताला ने कहा अल्लाह के अलावा तुम जिन्हें पुकार रहे हो वो लोग तो ऐसी चीज़ के भी मालिक नहीं है, मतलब अल्लाह ही तमाम चीज़ों का मालिक है, मतलब ऐसे को क्यों पुकारते हो जो कोई चीज़ का मालिक नहीं, जो खुद बंदा है, बल्कि ऐसे को पुकारो जो हर चीज़ का मालिक है, जो मालिक है तमाम आलमीन का। तो मेरे भाइयों, इस्लाम ने यही तो दावत थी, यही तो दावत प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी और यही तो दावत है जो मक्का के मुशरिकों के सामने रखी गई कि 360 की इबादत मत करो, एक की इबादत करो। क्या आपको ये पता है कि ये जो मक्का के मुशरिक जिन बुतों की इबादत करते थे, ये उस जमाने से पहले के ज़माने, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया सही बुखारी की हदीस है कि नूह अलैहिस्सलाम के कौम के जो नेक लोग थे वो नेक लोगों की मूर्तियां थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि नूह अलैहिस्सलाम के कौम के जब नेक लोगों का इंतकाल हुआ तो शैतान ने लोगों के दिलों में वसवसा डाला कि देखो ये कितने नेक लोग हैं, इनकी नेकी को याद करने के लिए जहाँ ये बैठते थे वहाँ पे उनकी मूर्ति बना करके लगा दो। तो वो लोगों ने उनकी मूर्तियाँ बनाई जैसे हम आज भी देखते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान की आयत नाजिल की अलैहि सल्लल्लाहु भी काफ़ी नब्दा, क्या अल्लाह बंदे के लिए काफ़ी नहीं है। और कुरान की आयत है वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी, उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की जैसे कि करनी चाहिए। तो इस्लाम तो यही पैगाम देने आया था। मेरे भाइयों यहाँ तक गौर करें, अगर हमारा कलिमा ये होता ला रब्बा इल्लल्लाह, नहीं है कोई रब सिवाय अल्लाह के, तो कोई मसला ही नहीं था। वो लोग तो मानते थे रब तो अल्लाह है, मक्का के मुशरिकों को ये बात तस्लीम करने में कोई प्रॉब्लम नहीं था। मक्का के मुशरिकों को प्रॉब्लम क्या था, ला इलाहा इल्लल्लाह में प्रॉब्लम था, ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के, इस बात में प्रॉब्लम था, क्योंकि वो अपने बुतों के लिए इबादत के अमल किया करते थे। अब यहाँ गड़बड़ ये होती है कि लोग इबादत किसे कहते हैं वो समझने में गलती करते हैं। आप कुरान की आयत खोल के पढ़िए सूरह अनफाल सूरह नंबर 8 आयत नंबर 35, अल्लाह ताला ने कहा कि उनकी नमाज, ये मुशरिकों की नमाज इन दल बैत काबे के पास क्या है सिवाय सीटियां मारना और तालियां मारना। आज भी आप देखेंगे कि जो बुतपरस्त होते हैं अपने बुतों के आगे तालियां मारते हैं, और ताली मारते मारते घंटी भी कंसेप्ट आ गया, घंटियां मारते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा उनकी नमाज क्या है सिवाय सीटियां मारना और तालियां मारना। पता क्या चला कि वो लोग ताली और सीटी वगैरह मारते थे ताकि वो बुतों को खुश करें, वो इबादत के अमल थे, उनकी इबादत। अल्लाह ताला ने बताया हमें कुरान में। आज भी आप देखिए कि हम देखते हैं कि कहीं जब मूर्ति निकाली जा रही है वहाँ सामने कुछ लोग नाचते हैं, सब लोग कुछ लोग नाचते हैं, वो नाच क्यों रहे हैं? देखो एक वो आदमी होता है जो डिस्को में नाचे, वो हराम है, लेकिन कोई मूर्ति के आगे नाचे उसमें ये नीयत होती है कि मेरे नाचने से ये खुश हो गया तो मेरा काम करवा देगा। तो मेरे भाइयों ये नाचना भी इबादत है। इस्लाम ने क्या कहा, इबादत हो तो सिर्फ अल्लाह की हो और इबादत हो तो प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर, अपने तरीके के हिसाब से नहीं, कुछ भी करो नहीं, इबादत में आज़ाद नहीं है, जैसे करना है करो, कुछ भी करो, सर पे हाथ जोड़ के खड़े हो जाओ, नहीं, इबादत के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो। नई चीज़ लाओगे फहुआ रद, वो चीज़ रिजेक्ट हो जाएगी।